अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आप खांसी और सर्दी से परेशान हैं तो आपके लिए ये रेमेडी बहुत ही मुफीद है, आप यहीं रुक जाइए। मैंने अजवाइन, हरी इलायची, काली मिर्च, काला नमक इसे एक छोटे से इमाम दस्ते में ऐड किया। इसे दरदरा कूट लेना है। घर की बेसिक चीज़ें, ज़्यादा तामझाम नहीं है। इसको मैंने देख रहे हैं आप किस तरह से क्रश किया है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। और आप इसके साथ साथ गुड़ लेंगे। गुड़ के साथ में थोड़ा सा पानी ले रही हूँ। पानी ज़्यादा नहीं लेना है। पानी को पैन में, मैंने पैन गर्म हो गया, पानी डाल दिया इस पर। और इसके बाद मैं गुड़ को ऐड करूँगी। इसको थोड़ी देर पहले गुड़ को पकने देना है। और फिर जिस तरह बबल्स आ जाएं आप तो इसमें स्पाइसेस मसाले ऐड कर दीजिए। और थोड़ी देर बाद इसमें काला नमक ऐड करिए। फिर इसको लो फ्लेम में कुछ देर पकने दीजिए। जब इस तरह के बबल्स आ जाए और आप अपने अकॉर्डिंग